इस वीडियो में जो आप देख रहे हैं पूरा इंसानों जैसा शक्ल है। इसका गर्दन देखिए, इसका पीठ देखिए, इसका हाथ देखिए और इसका पूरा शरीर जो फेस पूरा इंसानों जैसा है। देखने में अजीब ही गरीब लगता है। यह समंदर से पाया गया एक अजीब ही गरीब जंतु है जो कुदरत के दिया हुआ गया है। यह देखने से बहुत डरावनी लगती है और इसका पूरा शेप देखिए कितना डरावना है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और